1 मिनट में दिमाग शांत। ये साउंड एंजाइटी खत्म कर देगा। आंखें बंद करें। धीरे से सांस अंदर लें 4 सेकंड। अब सांस बाहर छोड़ें 6 सेकंड। इस साउंड को सुने, धीमी स्टेडी पल्स। अपनी सांस को इसी रिदम में लाएं। हर सांस के साथ आपका नर्वस सिस्टम रिलैक्स हो रहा है। बस सांस और साउंड को फॉलो करें।